आप लोग देख सकते हो ये फ्लिपकार्ट से लिया हुआ एक पार्सल आया है मेरे पास। ये आज डिलीवरी हुआ मेरे पास। चलिए इसको देखते हैं ओपन करके कैसे होता है प्रोडक्ट। बॉक्स के अंदर कुछ नहीं देख सकते हो। ये है इसका इनवर्ज, इसका MRP वगैरह कुछ लिखा है। ये बिलियन का चार्जर है, 149 रुपीज़ में मैं ख़रीदा हूँ। ये ऑफर में लिया हूँ मैं। ये है बिलियन का पैकेजिंग। ये मेरे इंडिया का प्रोडक्ट है, 6 मंथ वारंटी के साथ। कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है मेरे इंडिया का। इसका कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है, देख सकते हो। इसका ओरिजिनल MRP 799 रुपीज़ है। ये 5 वोल्ट 2 एम्पियर को सपोर्ट करता है। चलिए इसको देखते हैं ओपन करके कैसे होता है पूरा। बहुत ही बढ़िया पैकेजिंग के साथ आया है। ये है चार्जर, देख सकते हो। इसका इंफॉर्मेशन कुछ है यहाँ पे। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट मेरे को लग रहा है। इसके अंदर एक केबल भी है। ये केबल है, देख सकते हो। माइक्रो USB केबल है ये, देख सकते हो। केबल का क्वालिटी भी अच्छी है। ओके दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर आएंगे दूसरे वीडियो के साथ। टिल देन बाय।